Okay, then we are starting now. So we had studied the simple harmonic motion in spring oscillator, simple pendulum, and LC circuit, right? But it is not the ideal case. In nature, there are always some damping forces which at last cease the motion of the particle, right? So suppose that force is also included in the differential equation for harmonic oscillator. So here the central part is the term which came from the damped or damping force, and this damping force or the retarding force was, as we have seen in previous lecture, that it is directly proportional to the velocity of the particle or change of the position of the particle. And this B is a coefficient which we will call damping coefficient. And because this is a retarding force, so there is a minus sign is also there. So total force was the summation of retarding force and restoring force. Then force is mass into acceleration, and we have simply rearranged the terms to get this differential equation for damped harmonic oscillator. Here this R is B by twice of M. R is B by 2M, and omega naught square is K by M, where this omega naught is the frequency of undoped harmonic oscillator. Okay, whenever this zero is written, omega naught is written, omega naught will be the frequency of undoped oscillator. And when we will say this omega only, there is no zero along with the omega, then this omega will be the frequency of damped harmonic oscillator. And we will compare this omega and omega naught. Okay, so we are going forward. Yes, so this is the equation, and we wish to find the solution of this equation. The solution means what, how this x, the position of the particle, is changing with time. और उसके लिए हमने पहले से कुछ properties इसके मालूम कर रखी थी. Those properties was, one is that x is a function of time, okay, and another is the x is decreasing function of time, and that decrement happens exponentially. Exponentially, why exponentially? Because all of the most of the things in nature goes exponentially, the increment or decrement, whatever. Okay, so if these two properties are embedded in a single solution, then we can suppose a solution like this: x as a function of t is equal to some coefficient times exponential minus alpha t, where alpha may be said to be the strength of the oscillator or damping. Alpha ki value jitni jyada hogi, utni tezi se this x will decrease with time. And what about t equal to zero, initial time? T equal to zero par the x will be maximum b. So we can say that b represents the amplitude of simple harmonic oscillator in the absence of damping. ठीक, और इस alpha की value find करने के लिए we have put x in this equation, and we got this equation, and this will be solved for alpha to have these two types of formula expressions for alpha, or these two values of alpha. And in this way we came to know that x is the summation of two different solutions, one with alpha 1 and another is with alpha 2. So this x as a function of t can be written as the summation of these two, where maybe b1 or b2 are different or same, whatever. So here we have chosen b1 and b2. These are two different quantities. Okay, so if you put the values of alpha 1 and alpha 2, then x is this thing. Is that clear? Yes, sir. Yes, sir. Utkarsh,
ठीक है। सर हाँ उत्कर्ष, वो जो क्वाड्रेटिक इक्वेशन है वो एक्सपेरिमेंटल है क्या? अल्फा कौन सी इक्वेशन? स्क्वायर ये वाली माइनस इक्वेशन, ये इक्वेशन। यस सर। हाँ एक्सपेरिमेंटल होने से मतलब क्या है तुम्हारा, ये और क्लियर करो। सर मतलब ये आई किधर से, हमने एक्सपेरिमेंटली से निकाला है क्या? नहीं, एक्सपेरिमेंटली नहीं निकाली है ये इक्वेशन, ये मैथमेटिकल डेरिवेशन हुआ है इसका, ये भी मैथमेटिकल है। इसमें एक्सपेरिमेंटल बात ये है कि एक्स फंक्शन ऑफ टाइम है और एक्स डिक्रीज हो रहा है, ये एक्सपेरिमेंटली हमें पता पड़ा है। ऐसे ही जो बी था, वो डैम्पिंग फोर्स था, वो वेलोसिटी के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, ये भी एक्सपेरिमेंटल फैक्ट है। उसके बाद हमने एक मैथमेटिकल डेरिवेशन किया है, ठीक है। इनफैक्ट जो भी मैथमेटिकल डेरिवेशंस हैं उन्हें एक तरह से माना जा सकता है जैसे मॉडल हैं, मैथमेटिकल मॉडल्स, और उनसे हम सॉल्यूशन निकालते हैं। ये केवल हार्मोनिक ऑसिलेटर में ही नहीं, फिजिक्स की किसी भी ब्रांच के लिए ट्रू है कि हम एक मॉडल चूज करते हैं। मॉडल चूज करने का मतलब ये सोचते हैं कि शायद ये जो फिनोमिना है इसलिए हो रहा होगा, या फिर ये तरीका होगा इसका, ठीक है। और उससे हम मैथमेटिकल सॉल्यूशन निकालते हैं और फिर ये देखते हैं कि वास्तव में दूसरे फिनोमिना भी ऐसे ही हो रहे हैं या नहीं। उनसे हम प्रिडिक्शंस करते हैं एक्सपेरिमेंट की। इफ दोज प्रिडिक्शंस आर सेटिस्फाइड और इफ एक्सपेरिमेंट्स आर सेटिस्फाइंग दोज प्रिडिक्शंस, देन अवर मॉडल इज फाइन। तो यहाँ पर जो मैथमेटिकल मॉडल हमने रखा कि इस तरह की एक इक्वेशन बनाई, इसे सॉल्व करके फाइनली हम एक सॉल्यूशन निकालेंगे, उस सॉल्यूशन से हम प्रिडिक्ट करने की कोशिश करेंगे किसी हार्मोनिक ऑसिलेटर को या फिर डैम्ड हार्मोनिक ऑसिलेटर को। अगर वो प्रिडिक्शन बिल्कुल सही बैठती है ऑब्जर्वेशन के अकॉर्डिंग, तो हमारा सब कुछ सही है। बाय चांस हम ये सब ऐसा हो चुका है, लोगों ने इसे चेक कर चुके हैं लोग इसे, और ये बिल्कुल सही बैठता है, ठीक, इसीलिए हम लोगों ने इसे पढ़ा है। तो ये जो इक्वेशन है ये मैथमेटिकल है, और एक्सपेरिमेंटल है या नहीं ये इस बात पर डिपेंड करेगा कि ये फाइनल वैल्यू सही देती है या नहीं, ठीक है। ठीक सर एक है, बार अल्फा बता दीजिए क्या था उसमें। अल्फा, अल्फा कोई भी एक कॉफिशियंट था जो इस बात पर डिपेंड करता है कि आर और ओमेगा नॉट की वैल्यूज क्या क्या है, ठीक है। तो अल्फा इज अ कॉफिशियंट विच डिटरमाइंस द स्ट्रेंथ ऑफ डैम्पिंग। तो देखो यहीं से मालूम पड़ रहा है, अगर अल्फा की वैल्यू जीरो हुई तो बस एक्स टाइम के साथ चेंज नहीं हो रहा होगा, देर इज नो डैम्पिंग, और अल्फा की वैल्यू जैसे जैसे ज्यादा बढ़ती जाएगी वैसे वैसे और तेजी से कम होता जाएगा ये बी। तो इस तरह से ये कहा जा सकता है अल्फा इज अ डैम्पिंग स्ट्रेंथ और इट डिटरमाइंस द डैम्पिंग स्ट्रेंथ। डैम्पिंग स्ट्रेंथ तो बी से मालूम पड़ती है, ठीक है, और इस बी पर और ओमेगा पर ये अल्फा डिपेंड करता है। तो अल्फा एक कॉफिशियंट लिया था हमने, ठीक है, जिसकी वैल्यू हमें बाद में फाइंड करनी है, और ये डिटरमाइन क्या करता है, स्ट्रेंथ ऑफ डैम्पिंग, ठीक है। ओके सर, यस सर। सर एनी अदर क्वेश्चन? ओके, तो अब आगे एक चलते बार हैं। प्रीवियस स्लाइड दिखा दो बस। अच्छा प्रीवियस स्लाइड, यहाँ ये वाली या इससे पहले? ये अच्छा मैं एक काम और करूंगा, कोई बात नहीं, ये देख लो, ओके सर। ठीक है। तो अब थोड़ा आगे बढ़े अगर, तो हम लोग लैंड करते हैं यहाँ, और अब हम बात करते हैं इसी इक्वेशन के आगे कि आर और ओमेगा की वैल्यूज कितनी है। अगर बी बहुत ज्यादा है तो आर की वैल्यू ज्यादा होगी, ठीक, अगर बी बहुत कम है तो आर की वैल्यू कम होगी। तो अब आर और ओमेगा की रेस्पेक्टिव वैल्यूज, इन दोनों के कंपैरिजन अगर करें तो किसकी वैल्यू ज्यादा या कम है, उस पर डिपेंड करता है हाउ द मोशन विल बिहेव विद टाइम, ठीक है। तो आगे हम स्टार्ट करते हैं यहीं से। ये इक्वेशन है और इसमें हम देख रहे हैं कि ये माइनस का था तो साइन था, यहाँ पे एक्सपोनेंशियल में माइनस था इसलिए मैंने नीचे लिख लिया। देन द फर्स्ट केस इज इफ आर स्क्वायर इज ग्रेटर देन ओमेगा नॉट स्क्वायर, मींस डैम्पिंग इज मोर देन द ऑसिलेटरी बिहेवियर, ठीक। और तब क्या होगा, आर इज ग्रेटर मींस दिस वैल्यू इज पॉजिटिव, दिस इज ऑल्सो पॉजिटिव, ठीक, क्योंकि ये पॉजिटिव है प्लस ये अपॉन में रखा हुआ है। टाइम जैसे जैसे इलेप्स करेगा टी की वैल्यू बढ़ती जाएगी, बढ़ते बढ़ते इस ओवरऑल इस फंक्शन की वैल्यू भी बढ़ती जाएगी, लेकिन ये है 1/एक्सपोनेंशियल। सो द वैल्यू ऑफ द फर्स्ट टर्म इन दिस सॉल्यूशन विल डिक्रीज एंड आफ्टर ए पर्टिकुलर टाइम इट विल गो टू जीरो।
तो ये धीरे धीरे ये तो खत्म हो जाएगा टाइम बीतने के बाद, केवल एक ये वाला फंक्शन बचेगा जिसकी वैल्यू जीरो नहीं होगी. सो द सॉल्यूशन विल बी लाइक दिस, बी टू एक्सपोनेंशियल माइनस आर टी एक्सपोनेंशियल माइनस अंडर रूट ऑफ आर स्क्वायर माइनस ओमेगा स्क्वायर टी. अब यहां पर ये क्लियर है ना. अब इसमें एक बात दिखती है कि ये एक्सपोनेंशियल है कुछ, मतलब ये कोई नंबर है. अगेन ये भी एक नंबर है, ये भी एक नंबर है. नंबर मल्टीप्लाई बाय नंबर मल्टीप्लाई बाय नंबर इज द सॉल्यूशन. दिस इज नॉट वेरिंग इन ऑसिलेटरी मोशन, देयर इज नो ऑसिलेशन एट ऑल. ठीक है, देयर आर नो ऑसिलेशन इन दिस केस व्हेन आर इज ग्रेटर देन ओमेगा नॉट. ठीक है, और ये डिक्रीमेंट कैसे हो रहा है, माइनस आर टी ये एक्सपोनेंशियल ये तो कम कर रहा है और ये धीरे धीरे बढ़ाता जा रहा है. मीन्स द डिक्रीमेंट इज स्लोअर देन द एक्सपोनेंशियल डिके. एक्सपोनेंशियल है लेकिन इस प्योर एक्सपोनेंशियल से धीरे है थोड़ा सा. ठीक है, अगर ये नहीं होता तो तेजी से डिक्रीज होता. ठीक, और इसे हम अगर ग्राफिकली डिनोट करना चाहें देन दिस इज द सॉल्यूशन. एक्स को हमने यहां ले गए, मतलब बॉब को उठाया हमने किसी एक पर्टिकुलर एक्स पे रखा और छोड़ दिया, वो धीरे धीरे आएगा और अपनी ओरिजिनल पोजीशन पर इक्विलिब्रियम पोजीशन पे आ जाएगा काफी टाइम के बाद, बहुत टाइम के बाद. ठीक है, अच्छा क्या होता अगर ये आर ओमेगा नॉट के इक्वल होता, तो अगर ये इक्वल है देन दिस विल बी जीरो, दिस विल बी जीरो मींस एक्सपोनेंशियल बी वन प्लस बी टू. ठीक, दिस विल बी वन टोटल, दिस विल बी वन एक्सपोनेंशियल बी वन प्लस बी टू. ये अगेन एक फंक्शन नहीं बना, ये भी ऑसिलेटरी फंक्शन नहीं बना, और लेकिन इसका जो डिक्रीमेंट है वो तेज है. ठीक है, लेकिन होता यह है कि एग्जैक्टली हम इसे अगर बराबर ना भी रखें, हम माने कि इन दोनों के बीच का डिफरेंस बहुत कम है, देन एंड दैट डिफरेंस इज पी, पी स्क्वायर इज अंडर रूट पी स्क्वायर इज आर वन स्क्वायर माइनस वो आर स्क्वायर माइनस ओमेगा नॉट स्क्वायर. पी बहुत छोटी सी वैल्यू है, अगर तब भी इसे अगर करके देखें तो एक्सपोनेंशियल पी टी रखना पड़ेगा पी टू के साथ, यहाँ माइनस पी टी रखना पड़ेगा. अगर ये वैल्यू बहुत कम है तो एक्सपोनेंशियल को हम सीरीज के फॉर्म में ओपन कर सकते हैं, और इसमें टाइम जैसे जैसे बढ़ता जाएगा वैसे वैसे ये वैल्यू और कम होती जाए, वो पी की वैल्यू क्योंकि बहुत कम है तो पी स्क्वायर और भी कम होगा, तो स्क्वायर वाले टर्म्स को हम और हायर ऑर्डर हायर पावर टर्म्स को निग्लेक्ट कर सकते हैं. देन दिस कैन बी रिटन एज दिस और दिस. ठीक है, इफ डिफरेंस बिटवीन आर एंड ओमेगा इज नॉट वेरी लार्ज देन दिस सॉल्यूशन कैन बी रिटन एज दिस. ये अगेन एक एक्सपोनेंट वो ऑसिलेटरी सॉल्यूशन नहीं है, देर इज नो ऑसिलेशन इन दिस केस ऑल्सो, लेकिन ये थोड़ा तेज है. ये सेकेंड जो टर्म है दिस इज द इक्वेशन ऑफ ए लाइन. ठीक, वहां पर वो एक्सपोनेंशियल था. ठीक, अगर आर बहुत ज्यादा है ओमेगा से. ठीक, और इसका मतलब ये हुआ दिस डिक्रीमेंट इज एक्सपोनेंशियल डिके और उससे थोड़ा तेज है. तेज का मतलब अब ऐसा है, पहली वाली जो कंडीशन थी वो इस सी वाली कंडीशन थी, बड़ी धीरे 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 इक्विलिब्रियम पे आता है, बहुत टाइम लेता है. बट इन दिस केस व्हेन आर इज इक्वल टू ओमेगा नॉट देन दिस विल कम टू इट्स इक्विलिब्रियम पोजिशन वेरी फास्टली. ठीक है, ये जो कंडीशन है सी वाली जो हमने अभी पहले पढ़ी थी जिसमें आर इज ग्रेटर देन ओमेगा नॉट, दिस इज नोन एज ओवर डैम्पिंग, बहुत ज्यादा डैम्पिंग. एंड दिस इज द क्रिटिकल, दिस इज द लिमिट, उसके बाद चीजें चेंज होने वाली हैं. सो दिस बी इज नोन एज क्रिटिकल डैम्पिंग. ठीक है, दिस इज ओवर डैम्पिंग, दिस इज क्रिटिकल डैम्पिंग, राइट. अब आते हैं हम एक और कंडीशन. पहले वाली कंडीशन थी जब आर ज्यादा था, ये थी आर जब इक्वल है ओमेगा नॉट के. एंड देन इफ आर इज लेस देन ओमेगा नॉट मींस डैम्पिंग फोर्स इज लेस देन द रिस्टोरिंग फोर्स, देन व्हाट. और तब होगा क्या, जब रख देते हैं. लेकिन ये प्रॉब्लम है यहाँ, अगर r छोटा है ओमेगा नॉट बड़ा है देन दिस टर्म इज नेगेटिव एंड वी आर टेकिंग द अंडर रूट ऑफ दैट. तो अंडर रूट अगर ऐसा आ रहा है तो हमें इसे रिवर्स करना पड़ेगा. हम मानते हैं यहाँ पर आयोटा और बाहर आ जाएगा, और आयोटा माइनस को बाहर कॉमन ले लें तो अंदर बचेगा ओमेगा नॉट स्क्वायर माइनस आर स्क्वायर. इज दैट क्लियर फॉर एवरीबडी? यस, ठीक है ना. Yes, अच्छा, तो अगर ऐसा है तो इससे ये वाली जो टर्म है इसे ऐसा करते हैं, इसे ओमेगा सपोज कर लेते हैं. ठीक है, दिस टर्म इज ओमेगा. ठीक है ना, ओमेगा स्क्वायर इज अंडर ओमेगा स्क्वायर इज ओमेगा नॉट स्क्वायर माइनस आर स्क्वायर. अब ये कुछ अलग तरीके की इक्वेशन है.
यहाँ पर एक्सपोनेंशियल टर्म्स हैं, लेकिन आयोटा भी साथ रखा हुआ है। अगर आयोटा साथ रखा है मतलब ये ऑसिलेटरी बिहेवियर शो करता है, ठीक है। एंड दिस कैन बी सिंप्लीफाइड यूजिंग साइन एंड कॉस ऑफ ओमेगा टी। तो इसे अगर मैं सिंप्लीफाई करूं तो इसे लिखा जा सकता है ए सम कोफिशिएंट, कोई बी वन और बी टू के कॉम्बिनेशन से कुछ आएगा, ठीक है। दैट कोफिशिएंट इज डायरेक्टली रिटन एज ए, दिस टर्म एक्सपोनेंशियल माइनस आर टी, एंड देयर इज ए साइन टर्म और कॉस टर्म, वट एवर। साइन टर्म भी लिखी जा सकती थी, कॉस टर्म भी लिखी जा सकती थी। ओमेगा टी प्लस फाइव, फाइव की वैल्यू डिपेंड करेगी इस बात पर कि साइन रखा है या कॉस रखा है, ठीक है। दिस फाइव इज फेज डिफरेंस एंड दिस ओमेगा इज अगेन द फ्रीक्वेंसी। ये ठीक वैसी ही टर्म इक्वेशन आई जैसी कि सिंपल हार्मोनिक मोशन के लिए आई, ठीक है। सो दिस इज द ऑसिलेटरी, दिस इज शोइंग एन ऑसिलेटरी बिहेवियर, लेकिन दिस ए इज द एम्पलीट्यूड एंड दिस होल नंबर इज डिक्रीजिंग एक्सपोनेंशियली। द साइन ओमेगा टी प्लस फाइव डिटरमाइंस द ऑसिलेशंस एंड दिस टर्म द कोफिशिएंट ऑफ साइन टर्म दिस डिटरमाइंस द एम्पलीट्यूड ऑफ द ऑसिलेशन एंड बिकॉज ऑफ प्रेजेंस ऑफ एक्सपोनेंशियल माइनस आर टी द एम्पलीट्यूड ऑफ दिस ऑसिलेशन आर डिक्रीजिंग विद टाइम। जैसे जैसे टाइम इलैप्स हो रहा है एम्पलीट्यूड कम होता जा रहा है, यहाँ कम है और भी कम हुआ आगे जाए, ठीक, और धीरे धीरे डाई कर जाएगा इनफाइनाइट टाइम, ठीक। इज दैट क्लियर? और यहाँ जो मैक्सिमम एम्पलीट्यूड है, हाँ ये वाला मैक्सिमम एम्पलीट्यूड है, या फिर इसे कह सकते हैं इनिशियल एम्पलीट्यूड एट द स्टार्ट ऑफ टाइम, टाइम जीरो, ठीक है, टी इक्वल टू जीरो पर जो इनिशियल एम्पलीट्यूड है वो ये। Okay, अच्छा अब ओमेगा नॉट क्या था? ओमेगा नॉट था ये, ठीक है, टू पाई बाय ओमेगा, वो टाइम पीरियड, टाइम पीरियड था ओरिजिनल टाइम पीरियड एसएचएम का था विदाउट डैम्पिंग, टू पाई बाय ओमेगा नॉट, लेकिन अब ओमेगा नॉट की जगह पे ओमेगा आ गया है, तो अब टाइम पीरियड क्या हुआ? अब टाइम पीरियड होगा ये, ठीक, सिंपली यहाँ ओमेगा पुट करना पड़ेगा। अब जरा बताओगे इनमें से बड़ा कौन सा है, टी नॉट और टी, कोई बताएगा? टी बड़ा है, देखो ये वाला नंबर कम है, टी बड़ा है, ठीक है। मतलब ये हुआ कि डैम्पिंग, डैम्पिंग होने पर जो मोशन है उसका पार्टिकल का ऑसिलेटरी मोशन वो थोड़ा स्लो पड़ जाता है, टाइम पीरियड बढ़ जाता है, ठीक है, और एम्पलीट्यूड कम होने लगता है, ठीक, अच्छा है ना। और वो जो नया ओमेगा होता है वो इतना होता है, आर की वैल्यू अगर पुट कर दें, हाँ, तो ओमेगा इज व्हाट? ओमेगा इज दिस, हाँ, वी हैव रिटेन द वैल्यूज ऑफ, वैल्यू ऑफ आर इन टर्म्स ऑफ बी एंड एम, ठीक है। तो चलो थोड़ा और आगे बढ़ते हैं, तो अब डैम्पिंग के बारे में हमें पता है, एक डाउट है, हाँ बोलो सर, हमने ये क्यों बोला कि अगर इसमें आयोटा आ रहा है तो ये फिर साइन का फंक्शन होगा? अच्छा, हाँ तुम्हें वो पता है ना, क्या था शॉर्ट क्वेश्चन लॉ था, एक मेयर नहीं, मेयर लॉ नहीं था, एक्सपोनेंशियल आयोटा थीटा को कैसे रिप्रेजेंट किया जाता है? यूलर्स रिप्रेजेंटेशन, यूलर इक्वेशन, हाँ आयलर, या आयलर इक्वेशन याद है ना, आयलर इक्वेशन है एक्सपोनेंशियल आयोटा थीटा, एक्सपोनेंशियल आयोटा थीटा इज वो कॉस थीटा प्लस आयोटा साइन थीटा, और जहां पर भी साइन और कॉस होते हैं वहीं ऑसिलेटरी मोशन होता है और कहीं नहीं होता, ठीक है। तो क्योंकि एक्सपोनेंशियल के बाद आयोटा आने पर भी, पर ही केवल और केवल तभी हम इसे साइन और कॉस के फॉर्म में लिख सकते हैं, इसलिए वो वही ऑसिलेटरी मोशन होता है। जब भी एक्सपोनेंशियल आयोटा हो, हाँ एक्सपोनेंशियल का जो टर्म है फेज है वहां पर आयोटा हो तभी उसे साइन और कॉस के फॉर्म में लिखा जा सकता है, इसका मतलब केवल और केवल तब ये मोशन ऑसिलेटरी होता है, अदरवाइज नहीं, अदरवाइज तो वो एक नंबर होता है जो लगातार या तो डिक्रीजिंग है या इंक्रीजिंग, ठीक है। आगे okay, हमेशा के लिए अगर एक्सपोनेंशियल है ई टू द पावर है, स्पेशली ई टू द पावर, ऐसा नहीं किसी नंबर की पावर हो, ई टू द पावर अगर आयोटा है, आयोटा समथिंग है, देन दिस इज ऑसिलेटरी मोशन, अदरवाइज नो इन एनी केस, ठीक सर। उसमें फाई तो नहीं आता? अच्छा, तो तुम्हारा क्वेश्चन है ये फाइव कहाँ से आया, तो एक काम करता हूँ मैं बताता हूँ ये कैसे आया, ठीक है। दिस यस, तो हमारा इक्वेशन थी पहली वाली ओरिजिनल, ये यही थी, और हमें देखना फाइव कैसे आया। तो एक काम किया मैंने,
इसे एक्सपोनेंशियल माइनस आयोटा ओमेगा टी और एक्सपोनेंशियल आयोटा ओमेगा टी को साइन और कॉस के फॉर्म में आयलर इक्वेशन के हेल्प से लिख लिया, ठीक है ना? ठीक है, और इन्हें कॉस और साइन इन दोनों के टर्म्स में इन्हें डिवाइड कर लिया, रीअरेंज कर लिया। अब मैं ऐसा करता हूं, b2 प्लस b1 इसे सपोज करते हैं a sin phi, ये केवल इसलिए कर रहे हैं जिससे कि लंबी इस इक्वेशन को थोड़ा छोटा किया जा सके, ठीक है? और केवल रीअरेंजमेंट है वो, और रीअरेंजमेंट से जो प्रॉपर्टीज हैं इसकी वो चेंज नहीं होंगी, इसलिए चाहे जैसा रीअरेंजमेंट कर सकते हैं, ठीक है? तो लेकिन करेंगे ऐसा जिससे जो हमारे लिए फेवरेबल हो। तो b2 प्लस b1 को रखा हमने a sin phi और b2 माइनस b1 को लिखा आयोटा, आयोटा भी आएगा ना, आयोटा और यहां पर भी आयोटा, हाँ आयोटा b2 माइनस b1 को रखा a cos phi, तब ये पूरी इक्वेशन इसमें कन्वर्ट हो गई और इसे लिखा जा सकता है a एक्सपोनेंशियल माइनस आर टी साइन ओमेगा टी प्लस phi। यहाँ ये phi केवल एक नंबर, एक कोई कोफिशियंट है, ठीक? और क्योंकि ये साइन के फॉर्म में लिखा है इसलिए ऐसे फेज डिफरेंस बोला। हाँ कुछ, किसने कुछ बोला, बोलो। ठीक है सर, ओके। तो चलो थोड़ा सा आगे बढ़े। तो अब हमें पता है डैम्पिंग के बारे में। व्हाट इज डैम्पिंग? व्हेन डैम्पिंग फोर्स इज स्मॉल देन ऑसिलेटरी करेक्टर ऑफ द मोशन इज प्रिजर्व्ड, अदरवाइज नो, एंड अलोंग विद दैट एम्पलीट्यूड डिक्रीजेस विद टाइम, ठीक है? और फाइनली एट लास्ट टी की वैल्यू जब बहुत ज्यादा हो देन दिस फाइनली डाइज, द ऑसिलेशन डाइज, ठीक है? एंड दिस इज नोन एज डैम्ड ऑसिलेटर और डैम्ड हार्मोनिक ऑसिलेटर, ठीक है? एंड दिस इज द फिगर फॉर द डैम्ड हार्मोनिक ऑसिलेटर। एम्पलीट्यूड, एम्पलीट्यूड इज अ डिक्रीजिंग फंक्शन ऑफ टाइम। So amplitude at any time is given by initial amplitude multiplied by exponential minus rt, and the frequency or angular frequency of damped harmonic oscillator is given by this expression, r की value put की गई है, r equal to b by 2m, and the original frequency was this under root of k by m, omega naught is k by m, and this omega naught represents the angular frequency in absence of damping. ठीक है, और इट इज द नेचुरल फ्रीक्वेंसी ऑफ द सिस्टम। ओके, नाउ इफ इट इज क्लियर देन वी कैन गो फॉर एलसीआर सर्किट। इलेक्ट्रिकल सर्किट्स में डैम्पिंग कैसे होती है? एलसी सर्किट था वो तो सिंपल हार्मोनिक मोशन शो करता था, ठीक है? तो अब उसे भी देखते हैं। इलेक्ट्रिकल सर्किट में जो डैम्पिंग होगी वो आर के थ्रू आती है। आर के थ्रू इसलिए आती है क्योंकि आर से इससे जैसी करंट फ्लो करती है कुछ एनर्जी लॉस होता है, ठीक है? और इसके इसे भी हम डिफरेंशियल फॉर्म में लिख सकते हैं इसके इक्वेशन को, ऑसिलेटरी इक्वेशन को। उसके लिए हमें सिंपली जो पहले किया था वही करना है, वोल्टेज की वैल्यू पुट करनी है। द वोल्टेज अक्रॉस दिस प्लस वोल्टेज अक्रॉस दिस प्लस वोल्टेज अक्रॉस दिस एट एनी करंट इज दिस, इंडक्टर के अलॉन्ग वोल्टेज, कैपेसिटर के अलॉन्ग वोल्टेज और रेजिस्टर के अलॉन्ग वोल्टेज, क्योंकि एक्सटर्नल वोल्टेज कुछ नहीं है तो सबका एडिशन जीरो होना चाहिए। अस आई को पुट किया जा सकता है क्यू के फॉर्म में, then this is the equation, और इसे थोड़ा सा और सिंप्लीफाई किया जा सकता है L का डिवाइड करके, ठीक? और उसे हमने लिख दिया 2R, so 2R here is R by L, तो इसका मतलब क्या हुआ? R की जगह पर क्या आ रहा है? जो वहां पर पहले हमारा क्या था, K था, K की जगह पर R आ गया है, ठीक है? नहीं, B था जो वहां पर, B की जगह पर R आ गया है और मास, मास को रिप्लेस कर दिया है वो L ने, ठीक है? तो 2R is R by L, जो कि वहां पर B by M था, एंड दिस इज ओमेगा नॉट स्क्वायर, ये वहां पर K by M था, अब यहां पर होगा 1 by LC, ये तुम्हें पता था, ठीक है? और इसका सॉल्यूशन भी पहले की तरह से लिखा जा सकता है अब R और ओमेगा की टर्म में, ऐसे एक्सपोनेंशियल माइनस स्मॉल आर टी, ठीक है? स्मॉल R is R by 2L, उसकी वैल्यू पुट कर दी, सो दिस इज द सॉल्यूशन एंड दिस इज द मैक्सिमम चार्ज at any time over the capacitor's plate, ठीक है? And this is the figure for oscillatory motion, ठीक है? अच्छा, इस तरह का था पहले। अच्छा, again the omega is what? Omega is given by this thing, omega naught square minus small r square, ठीक? Is that clear? हाँ सर, equation दोबारा repeat करना।
इक्वेशन, अच्छा इक्वेशन थी ये पहले वाली डिफरेंशियल इक्वेशन, तो सेकंड स्टेप कैसे आया ये बता दो। अच्छा अच्छा देखो ये स्टेप कैसे आया, ये इसमें तो हमने केवल वोल्टेज को ऐड कर लिया है, टोटल वोल्टेज मस्ट बी जीरो, इन तीनों को ऐड किया। अब इस आई को हमने लिख दिया डी क्यू ओवर डी टी, तो ये आई इंटू आर है, ये तो हो जाएगा डी क्यू ओवर डी टी मल्टीप्लाई बाई आर, यहाँ रखा हुआ है, ये क्यू बाई सी ये पुट किया हुआ है, यहाँ डी आई ओवर डी टी को डी टू क्यू ओवर डी टी स्क्वायर रखना पड़ेगा, डबल टाइम डिफरेंशियल हो जाएगा। ओके सर। अच्छा अब यहाँ पर एल से डिवाइड कर दिया पूरे, सिंप्लीफाई करने के लिए सिंपली, ठीक है, आर एल से डिवाइड किया तो ये हो गया आर बाय एल, ये हो गया वन बाय एल सी मल्टीप्लाई बाय क्यू, वन बाय एल सी को लिख दिया ओमेगा नॉट स्क्वायर, जैसे हमने पहले लिखा था एल सी सर्किट में, ये नया है बस टर्म क्योंकि आर आया है, तो ये आर बाय एल को हमने लिख लिया ट्वाइस ऑफ आर, ट्वाइस ऑफ स्मॉल आर, दिस इज कैपिटल आर इज द रेजिस्टेंस, आर कैपिटल आर इज रेजिस्टेंस, स्मॉल आर इज डैम्पिंग टर्म, तो टू आर इज कैपिटल आर बाय एल, बस। अब देखते हैं कि ये टर्म, ये वाली इक्वेशन ठीक वैसी बन गई जैसी पहली थी, अगर ऐसा है तो उसका सॉल्यूशन लिखा जा सकता है, ठीक है, सॉल्यूशन लिखा और हमने देखा कि ओमेगा इतना होगा, ठीक है, तो चलो यहीं से स्टार्ट करते हैं फिर। अच्छा एक क्रिटिकल कंडीशन तब आएगी, क्रिटिकल डैम्पिंग तब होगी जब ये टर्म और ये टर्म इक्वल हो, ओमेगा नॉट इक्वल टू स्मॉल आर हो, और इससे उस वो कैसे आएगी, आर की वैल्यू हम चेंज करेंगे, तो आर की वैल्यू क्या रखें जिससे कि ये दोनों इक्वल हो जाएं और क्रिटिकल कंडीशन आ जाए, ठीक, दैट आर वैल्यू इज इक्वल टू दिस, इसे सिंपली एल से एल कैंसिल हुआ, ट्वाइस ऑफ एल यहाँ आए, अंडर रूट लिया तो टू बाहर आ गया एल बाय सी, तो दिस इज नोन एज क्रिटिकल रेजिस्टेंस ऑफ द सर्किट, और इस वैल्यू पर रेजिस्टेंस की इस वैल्यू या इससे ज्यादा वैल्यू पर देयर आर नो ऑसिलेशंस इन द सर्किट, तो जब भी हम एलसी सर्किट को डिजाइन करें तो हमेशा ध्यान रखना होता है कि आर सी इससे कम रहे हमेशा, ज्यादा ना, ठीक है, एंड जैसे अगर ज्यादा हो जाएगा तो वो केस होगा ओवर डैम्पिंग का, दिस इज लाइट डैम्पिंग और अंडर डैम्पिंग, ठीक है। और अब हम एक बार ये देखते हैं कि सब कुछ कौन कौन से टर्म्स को हमें कन्वर्ट करना है मैकेनिकल और इलेक्ट्रिकल टर्म्स में, तो Q वाली इक्वेशन cos की टर्म्स में भी लिख सकते हैं। हाँ बिल्कुल लिख सकते हैं, उसमें करना ये होगा जो हमने a sin phi और a cos phi लिखा था उन्हें रिवर्स कर दें बस, तो और कोई फर्क नहीं पड़ेगा, बिहेवियर सेम ही रहेगा, बस होगा ये जो phi है phi में pi by 2 एक्स्ट्रा ऐड हो गया होगा और कुछ नहीं, ठीक है, ये वाला phi और cos वाला phi dash, इन दोनों में कोई ज्यादा डिफरेंस नहीं होगा, 90 डिग्री का डिफरेंस, ठीक है, cos में भी लिखा जा सकता है, ठीक। तो अब कंपेयर करते हैं, तो चार्ज और पोजीशन आर इक्विवेलेंट, आई एंड वेलोसिटी आर इक्विवेलेंट, ठीक है, पोटेंशियल डिफरेंस इन इलेक्ट्रिकल सर्किट इज इक्विवेलेंट टू द फोर्स इन मैकेनिकल सिस्टम, कैपिटल आर एंड बी आर इक्विवेलेंट। सर हाँ सर पिछली स्लाइड में हाँ सर वो ओमेगा इक्वल टू अंडर रूट वन बाय एलसी में से माइनस क्यों कर रहा है, क्योंकि वो रेजिस्टेंस ऑफर कर रहा है। हाँ ये जो रेजिस्टेंस है, इस रेजिस्टेंस से डैम्पिंग आई थी और हमने ये देखा था वहां पर अपने डेरिवेशन में कि ये जो ओमेगा होता है दिस इज इक्वल टू अंडर रूट ऑफ ओमेगा नॉट स्क्वायर माइनस स्मॉल आर स्क्वायर, तो हमने केवल वहां पे वैल्यूज पुट की हैं ओमेगा नॉट की और स्मॉल आर की, ठीक है। अगर हम फिजिकली देखें तो ये कहीं ना कहीं शो करता है कि ये जो है कुछ डैम्पिंग से कुछ वैल्यू कम हो जाती है ओमेगा की, यानी फ्रीक्वेंसी की, और फ्रीक्वेंसी की वैल्यू कम होने का मतलब है टाइम पीरियड बढ़ जाता है, फिजिकली ये सिग्निफाई करता है। ओके सर, ठीक है, ओके सर। तो ये कुछ इक्विवेलेंसेस हैं, ठीक है, तो करंट इज डी क्यू ओवर डी टी एंड वेलोसिटी इज डी एक्स ओवर डी टी एंड सो ऑन, ठीक, एनर्जीज इनके बारे में भी तुम्हें पता है, ऐसे ही एनर्जी लॉस जो है यहाँ पर होता है रेजिस्टेंस के टर्म में आई स्क्वायर इंटू आर, और वहां होता है वेलोसिटी स्क्वायर मल्टीप्लाई बाय बी मैकेनिकल केस, ठीक। इसी तरह से तुमने कंपैरिजन किया होगा डिफरेंशियल इक्वेशंस का भी, तो इन्हें साथ साथ रखना, और जैसे ही साथ साथ रखोगे मैकेनिकल केस में से कंप्लेन एक्सप्लेन करो, और जो दूसरा वाला केस है इलेक्ट्रिकल केस उसमें केवल वैल्यूज पुट करो, इस तरह से इसे सॉल्व किया जा सकता है, ठीक। साथ ही साथ हमने डैम्पिंग तो पढ़ ली, लेकिन डैम्पिंग में क्या था, ये ऐसा कुछ था, इस डैम्पिंग को कैरेक्टराइज कैसे करें, कैरेक्टराइज करने के लिए हमारे पास थ्री टर्म्स हैं जिनका जनरली यूज करते हैं। वन इज लॉगरिथमिक डिक्रीमेंट, ठीक, एंड दिस लॉगरिथमिक डिक्रीमेंट शोज दैट हाउ लॉगरिथमिकली द एम्पलीट्यूड इज डिक्रीजिंग
विद टाइम, ठीक है। और कैसे, सपोज किसी एक पर्टिकुलर टाइम टी पर एम्पलीट्यूड एक्स एन था और उसके बाद एक टाइम पीरियड पास हुआ, मींस अगले वाला जब पोजीशन मैक्सिमम हुई तब उस टाइम पर जो एम्पलीट्यूड था एक्स एन प्लस वन था, उसके बाद एम्पलीट्यूड वो या डिस्प्लेसमेंट मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट एक्स एन प्लस टू था। सो दीज आर द एम्पलीट्यूड्स एट पर्टिकुलर टाइम्स। सपोज दिस इज द टाइम टी स्मॉल टी एंड दिस इज टाइम स्मॉल टी प्लस कैपिटल टी, जो भी इसका टाइम पीरियड है, एक टाइम पीरियड के बाद ही होगा मैक्सिमम, है ना। और इसके बाद ये वाला होगा स्मॉल टी प्लस ट्वाइस ऑफ कैपिटल टी टाइम पर। तो जैसे जैसे एक टाइम पीरियड बढ़ता जाएगा वैसे वैसे एम्पलीट्यूड्स कम होते जाएंगे। दीज आर द वैल्यूज ऑफ दोस एम्पलीट्यूड्स, ठीक है। देन दिस लॉगरिथमिक डिक्रीमेंट इज डिफाइंड एज द नेगेटिव लॉग ऑफ द रेशो ऑफ एम्पलीट्यूड्स एट एनी टाइम एंड द एम्पलीट्यूड एट द प्रीवियस टाइम, एक्स एन प्लस वन एंड एक्स एन, इन दोनों का जो रेशो है इसका नेगेटिव नेचुरल लॉग इज नोन एज लॉगरिथमिक डिक्रीमेंट। ये जितना इसे ऐसे भी लिखा जा सकता था, डेल्टा इक्वल टू सिंपली लॉग पॉजिटिव लॉग ऑफ एक्स एन अपॉन एक्स एन प्लस वन, ठीक। एक्स एन ज्यादा है, एक्स एन प्लस वन कम है, ठीक। अगर इसमें तेजी से डिक्रीमेंट हो रहा होगा तो ये रेशो भी ज्यादा आएगा, मीन्स डेल्टा ज्यादा होगा। डेल्टा की वैल्यू ज्यादा होने का मतलब है डिक्रीमेंट ज्यादा तेजी से होगा, ठीक है। इसकी वैल्यू हम फाइंड कर सकते हैं आर और बी के टर्म में, आर और ओमेगा के टर्म में। कैसे, एक्स एन और एक्स एन प्लस है क्या, एक्स इसे लिखा जा सकता है एम्पलीट्यूड, दीज आर द एम्पलीट्यूड्स, एम्पलीट्यूड इज इक्वल टू इनिशियल एम्पलीट्यूड मल्टीप्लाई बाय एक्सपोनेंशियल माइनस आर टी, ठीक है। हमारा लेक्चर 50 मिनट का होता है ना, 40 का तो नहीं होता ना, कोई बताना, 45 का होता है, ठीक है, ओके, है टाइम हमारे पास। तो एम्पलीट्यूड इज गिवन बाय दिस इक्वेशन। तो ये वाला एम्पलीट्यूड एक्स एन कब है, जब टाइम टी था, ठीक, और ये एम्पलीट्यूड तब है जब टाइम स्मॉल टी प्लस कैपिटल टी था। तो इनकी वैल्यू लिखी जा सकती है एम्पलीट्यूड के इस इक्वेशन के हेल्प से, ए नॉट ए नॉट दोनों कैंसिल हो जाएंगे। तो ये वैल्यूज हुई एक्सपोनेंशियल माइनस आर स्मॉल टी प्लस कैपिटल टी एंड दिस वैल्यू इज एक्सपोनेंशियल माइनस आर टी। इसमें से ये टी स्मॉल टी वाला टर्म कैंसिल हो जाएगा, ये माइनस भी लगा हुआ है तो ये माइनस कैंसिल हो जाएगा, एक्सपोनेंशियल टी बचेगा, लॉग विल बी दिस डेल्टा इक्वल टू आर टी। तो ये फाइनली इस डेरिवेशन के थ्रू, ये तो सिंपल मैथमेटिक्स है, ये तो क्लियर हो जाएगा मुझे लगता है, ठीक। तो डेल्टा विल कम आउट टू बी आर इंटू कैपिटल टी, कैपिटल टी इज टाइम पीरियड ऑफ द ऑसिलेशन एंड स्मॉल आर इज बी बाय ट्वाइस ऑफ एम, ठीक है, इज दैट क्लियर। डेल्टा इज दिस एंड आर इज बी बाय टू एम, यस सर, ओके। तो अब नेक्स्ट कैरेक्टरिस्टिक क्या है, नेक्स्ट कैरेक्टरिस्टिक इज रिलैक्सेशन टाइम। हो क्या रहा है, ये सब कुछ, ये पार्टिकल जो मोशन कर रहा था वो रिलैक्स हो रहा है धीरे धीरे टाइम के साथ, ठीक। सो द रिलैक्सेशन टाइम इज डिफाइंड बाय टाउ एंड इट इज डिफाइंड इन टू डिफरेंट वेज। वन वे इज फॉर एम्पलीट्यूड, एम्पलीट्यूड भी रिलैक्स कर रहा है, ऐसी एनर्जी डाई होती जा रही मीन्स एनर्जी भी रिलैक्स कर रही। सो द एम्पलीट्यूड रिलैक्सेशन टाइम इज द टाइम आफ्टर विच द एम्पलीट्यूड ऑफ द मोशन डिकेज टू वन बाय ई ऑफ इट्स इनिशियल वैल्यू, ठीक है, एंड दिस इज रिप्रेजेंटेड बाय टाउ ए। एंड इन द सिमिलर वे द एनर्जी रिलैक्सेशन टाइम टाउ ई इज द टाइम आफ्टर विच द एनर्जी डिक्रीजेज टू वन बाय ई टाइम्स ऑफ इट्स इनिशियल वैल्यू, ठीक है। तो डेफिनेशन ठीक है, कितने टाइम के बाद वैल्यू अपने से वन बाय ई टाइम रह जाएगी, ठीक है। तो हम एक एक करके टाओ ए एंड टाओ ई इन दोनों की वैल्यू फाइंड करते हैं। तो ए के लिए एम्पलीट्यूड को देखना है, एम्पलीट्यूड सपोज किसी टाइम टी पर एक फिक्स एम्पलीट्यूड ए था, वहीं से हमने रेफरेंस माना, उसी से स्टार्ट करते हैं, ठीक। और एम्पलीट्यूड होता कितना है, ये होता है। तो अगर वैल्यूज पुट कर दें तो बस यही एम्पलीट्यूड है। अगर टाइम थोड़ा सा इलेप्स हुआ, और कितना इलेप्स हुआ, टाओ ए इलेप्स हुआ, अगर टाओ ए इलेप्स टाइम हो जाएगा तो जो एम्पलीट्यूड पहले ए था अब वो ए बाय ई रह जाएगा अकॉर्डिंग टू डेफिनेशन, ठीक है। तो इसे कैसे लिखे, टाओ ए टाइम पर द आफ्टर आफ्टर दिस टाइम, ठीक है। तो ये लिखा जाएगा A is A by E, A naught is A naught, and this time, this exponential term will be
स्मॉल आर इंटू टी, टी तो था इस वाले एम्पलीट्यूड के लिए, उसमें टाइम और ज्यादा एलेप्स हुआ, टाओ ए और एंटर। ठीक है, अब हमारे पास ये दो इक्वेशन है, ये इक्वेशन है टाओ ए टाइम के बाद में और ये है टाओ ए टाइम पहले। इन दोनों को अगर डिवाइड करें, इसमें ऐसे डिवाइड कर दें तो आ जाएगा e इक्वल टू एक्सपोनेंशियल r tau a, मींस r tau a इक्वल टू 1, सो tau a विल बी 1 बाय r। तो r की वैल्यू हमें पता है b और m के टर्म में, सो एम्पलीट्यूड रिलैक्सेशन टाइम इज गिवन बाय द मल्टीप्लाई ऑफ r एंड वो डिवीजन वो एक्सपोनेंशियल नॉट एक्सपोनेंशियल व्हाट टू से दिस इज व्हाट दिस इज रेसिप्रोकल ऑफ r। ठीक है, सो एंड डेल्टा वॉज स्मॉल आर इंटू टी, सो डेल्टा ए कैन बी रिटन एज कैपिटल टी डिवाइडेड बाय टाओ ए। ठीक है, तो ये तो था एम्पलीट्यूड रिलैक्सेशन टाइम। एनर्जी के लिए भी लिखा जा सकता है, एनर्जी के लिए सिंपली एम्पलीट्यूड का स्क्वायर करना है, एनर्जी के लिए फॉर्मूला ये है। ठीक इसी तरह से इसे भी डिराइव किया जा सकता है, टी इक्वल टू टी पर एनर्जी लिखी, टी इक्वल टू टाओ ई पर एनर्जी लिखी, दोनों का डिवाइड किया और एक्सप्रेशन निकाल लिया। ठीक, एंड देन डेल्टा इज दिस, सो tau a इज 1 बाय r एंड tau e इज 1 बाय ट्वाइस r। ठीक है, अच्छा ये क्लियर है ना, किसी को प्रॉब्लम हो? सिंपल मैथमेटिक्स है, इसमें तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, डेरिवेशन सर, यस सर। सर इसमें मतलब डायरेक्ट फॉर्मूले यूज होंगे या फिर डेरिवेशन भी? नहीं इस, इस ये रिलैक्सेशन टाइम में इसमें केवल ये फॉर्मूला का यूज है, केवल इस फॉर्मूला का यूज होना, ये वाला फॉर्मूला। ठीक है, जो कि हमने प्रीवियस डेरिवेशन से फाइंड किया। ठीक है, तो मुझे लगता है कि अब तक कुछ ऐसा है जिसे रटना पड़े, सब कुछ नॉर्मली चल रहा है, अगर कोई प्रॉब्लम हो तो बताना। ठीक, थोड़ा और आगे बढ़ते हैं, एक थर्ड और। हाँ सर, एक्चुअली हमारी क्लास होती है 9:50 पे, तो 9:50 पे होती है, 10 मिनट है। ठीक है, तो 45 तो हमारे पास 4 मिनट और है क्या या नहीं? अगर ज्यादा हो गया तो कोई बात नहीं है, नेक्स्ट डे स्टार्ट कर लें। ज्यादा हो गया सर, ज्यादा हो गया है। ठीक है, वैसे ज्यादा हुआ नहीं है, कोई बात नहीं। तो हम इसके बाद अगला वाला जो टॉपिक आएगा क्वालिटी फैक्टर, यहाँ से हम नेक्स्ट क्लास में देखेंगे। ठीक है, तो नेक्स्ट टाइम पे स्टार्ट करेंगे क्वालिटी फैक्टर, इसे भी पढ़ लेना। ठीक है, जो तुम्हारे पास बुक तो होगी। ठीक, एनीथिंग एल्स सर? एक डाउट। हाँ डाउट बोलो सर, वो जो आपने अभी रिलैक्सेशन टाइम पढ़ाया सर, वो प्रैक्टिकली कैसे आता है, मतलब प्रैक्टिकल करते तब? अच्छा देखो, अच्छा प्रैक्टिकल जब करते हैं तब तो हमें है क्या, ये तो केवल इस पर आर पे डिपेंड कर रहा है, और आर क्या है, आर है बी बाय टू एम, मास हमें पता होगा, तो ये प्रैक्टिकली मेजर नहीं करेंगे। हाँ, मेजर करने के लिए तो बहुत ज्यादा प्रिसाइज इंस्ट्रूमेंट्स की जरूरत पड़ेगी, कि हम पहले एम्पलीट्यूड देखें, फिर ये टाइम मेजर करना स्टार्ट करें, फिर उस एम्पलीट्यूड का ये भी देख लें कि 1 बाई ई होता कितना है। ठीक, और फिर ये देखें कि 1 बाई ई कितना हुआ, सपोज पहले जो एम्पलीट्यूड था वो 2.7 मीटर था। ठीक, और फिर वहां से टाइम काउंट करना स्टार्ट किया, फिर ये देखा कि कितनी देर के बाद वो जो एम्पलीट्यूड है 1 मीटर रह गया। ठीक, और फिर ये देखा ये टाइम था कितना, दैट टाइम इज द रिलैक्सेशन टाइम फॉर एम्पलीट्यूड। तो अगर हम कोई एक्सपेरिमेंटल सेटअप डेवलप करना चाहें जिसमें हम रिलैक्सेशन टाइम फाइंड करते हैं, तो हाँ इस तरह से करना पड़ेगा। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि टाइम किसी के लिए रुकता नहीं है, रुकता नहीं है का मतलब टाइम को मेजर करना बहुत मुश्किल होता है, प्रिसाइज मेजरमेंट ऑफ टाइम इज नॉट दैट इजी। ठीक, तो इससे ज्यादा अच्छा होगा कि हम सिंपली कैलकुलेट कर लें, बी की वैल्यू किसी तरह से हमें पता पड़ जाए तो ऐसे हम निकाल लें। ठीक है, मतलब तो ये बस इस बात पर डिपेंड करता है हम कैसे एनविजन कर सकते हैं उस एक्सपेरिमेंटल सेटअप। ओके, मतलब प्रैक्टिकली इसको नहीं करेंगे अभी? हाँ फिलहाल नहीं करेंगे, इसे नहीं करते। ठीक है, ओके सर। अच्छा और सर, हाँ सर, ये लॉगरिथमिक में डिक्रीमेंट में हमने डेल्टा कैसे लिखा, ये लॉग x n प्लस 1? अच्छा, ये हमने एम्पिरिकली इसकी वैल्यू फाइंड की है, क्योंकि हम देखते हैं कि जब दो नंबर्स का रेशो लेते हैं, वो रेशो तो बहुत ज्यादा डिफरेंट हो सकता है, बहुत चेंज हो सकता है, उसकी वैल्यू बहुत ज्यादा 1000 हो सकती है, लेकिन जब हम लॉग लेते हैं तो वो उस बड़ी वैल्यू को छोटी वैल्यू में कन्वर्ट कर दिया जाता है। जैसे 1000 लिखना हो और 10 के लॉग का यूज करें फिलहाल, क्योंकि वो आसान है एग्जाम्पल के लिए, तो 1000 को हम सिंपली 2 लिख सकते हैं। ठीक, तो इसे मेजर करना बड़ा आसान रहेगा या लिखना आसान रहेगा या बताना आसान रहेगा। तो कोई भी फ्रैक्शन लॉग के फॉर्म में अगर लिख देते हैं
तो फ्रैक्शन आसान हो जाता है टू डिस्क्राइब, ठीक। और इसलिए इस लॉगरिथमिक डिक्रीमेंट को इसलिए लॉगरिथमिक बोला, जिससे कि इसे एक्सप्रेस करना आसान रहे, एक्सप्रेशन आसान हो जाए, बस इसलिए, ठीक है। तो एक ये इन दोनों का रेशो था, जो ज्यादा भी हो सकता था, कोई भी वैल्यू हो सकती थी, पॉइंट में कोई वैल्यू हो सकती थी, ठीक है, लेकिन लॉगरिथमिक फॉर्म में लिखकर उस वैल्यू को हमने एक एक्सप्रेशन अच्छा बना दिया उसका। नाउ दिस रेशो बिटवीन दीज टू और दिस डिक्रीमेंट इज एक्सप्रेस्ड ब्यूटिफुली यूजिंग लॉगरिथमिक वैल्यू, ठीक है। तो लॉग केवल हमने एम्पिरिकली लिया है अपनी अपने हेल्प के लिए, अपनी सुविधा के लिए। माइनस लॉग बेस ई एक्सपोनेंशियल माइनस आर टी, ये कैसे आया सर? इसके ऊपर वाला स्टेप। अच्छा, इसके ऊपर वाला ये। तो देखो इसमें ये क्या था, यहाँ पर एक्स एन प्लस वन लिखना था, और एक्स पर एक्स एन प्लस वन पर टाइम कितना एलेप्स हुआ था, यहां पे मान लेते हैं टाइम टी था, और यहाँ पे होगा तो फिर टी प्लस कैपिटल टी, ठीक। तो ये जो एक्सप्रेशन है इसमें केवल टाइम की वैल्यू पुट कर दी, टी प्लस कैपिटल टी रख दिया, और यहाँ आ गया एक्स एन प्लस वन, एक्स एन प्लस वन की वैल्यू है ये ए नॉट मल्टीप्लाई बाय दिस थिंग, और एक्स एन की वैल्यू है ए नॉट मल्टीप्लाई बाय दिस थिंग, ए नॉट से ए नॉट कैंसिल हो गया, बाकी चीजें बच गई हैं। और फिर जब जब डिवाइड किया तो इस टी से ये टी कैंसिल हो गया, क्योंकि जब डिवाइड करते हैं तो पावर माइनस होती है, तो ये ऊपर जाएगी पॉजिटिव हो जाएगी, ये टी कैंसिल हो जाएगा। ओके सर, ठीक है, चलो। तो और कोई क्वेश्चन हो तो बताओ, नहीं तो फिर हम एंड करते हैं, रिलैक्स हो थोड़े। सौरभ कुछ बोलना चाह रहे हो? ओके, तो ठीक है, तो हम स्टार्ट करते हैं नेक्स्ट टाइम पर क्वालिटी फैक्टर से।